मेरा नाम मोहित मनोहर है और मैं एक हिंदी कवि हूँ और हिंदी लिटरेचर की अभी पढ़ाई कर रहा हूँ। मैं अपनी हिंदी कविता जो सैरचित है अमर शहीदों के लिए समर्पित करना चाहता हूँ। सुनिएगा जरा। शौर्य की गाथा लिखने को जो आतुर हो जाते थे, शौर्य की गाथा लिखने को जो आतुर हो जाते थे, भारत माता की जय कहकर फांसी पर चढ़ जाते थे, जाति धर्म मजहब से बढ़कर मानवता को मान दिया, सब रिश्ते नाते त्याग दिए, भारत मां को सम्मान दिया, बलवेदी का नाम सुना और मन ही मन वो झूम गए, खुशी खुशी फांसी का फंदा वीर बहादुर चूम गए, कलम मेरी उन बेटों का शब्दों से वंदन करती है, सकल शहीदों का कोटि कोटि अभिनंदन करती है, सकल शहीदों का कोटि कोटि अभिनंदन करती है। दाग गुलामी वाला धोकर सब दीवाने चले गए, निज मस्तक मां के चरणों में रख परवाने चले गए, सारे रिश्ते तोड़ दिए थे सिंहों ने परिवारों से, कोई चाह नहीं रखी थी उन शाही दरबारों से, गोरे शासन को अंदर तक हुंकारों से हिला दिया, जो भी उनसे टकराया था उसको मिट्टी में मिला दिया, बूंद रक्त की जब गिरती है रज को चंदन करती है, कलम मेरी उन बेटों का पल पल अभिनंदन करती है, कलम मेरी उन बेटों का पल पल अभिनंदन करती है। देशद्रोहियों के कारण वीरों ने शस्त्र धारे हैं, जंग नहीं हारे हम केवल अपनों से हारे हैं, जब तक कायरता की चादर ओढ़ी जाएगी घाटी में भी देशद्रोह की भाषा बोली जाएगी, देशद्रोही और बागी में अंतर बतलाना होगा, राष्ट्रवाद का स्वर मुझे वैरी को समझाना होगा, जो भी चंदा तारे वाले झंडे को फहराएगा, जो भी हाथ में पत्थर लेकर सेना पर बरसाएगा, उस जालिम का लाल किले पर शीश उतारा जाएगा, उस जालिम का लाल किले पर शीश उतारा जाएगा। राष्ट्र समर्पण से बढ़कर कोई मान नहीं हो सकता है, जिए राष्ट्र की खातिर से बढ़कर अभिमान नहीं हो सकता है, राष्ट्र अस्मिता के ऊपर जब संकट गहराएंगे घाटी में हम सिर्फ चौहे तिरंगा फहराएंगे, धीरे धीरे नफरत वाली रोज हबारक बदलेगी, आशा है कि आज नहीं तो जनता कल खुद संभलेगी, खंड खंड से मिलकर भारत खंड राष्ट्र हो जाएगा, फिर से देखो मेरा भारत विश्व गुरु कहलाएगा, फिर से देखो मेरा भारत विश्व गुरु। मैं बहुत बहुत आभार और धन्यवाद देना चाहता हूँ फाइंड आउट टैलेंट को, जिसने हमें मंच देकर हमारी गरिमा बढ़ाई है, उनका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। और उनके सम्मान में मैं सुनील भाई की दो पंक्ति कह सकता हूँ कि झील सी आंखों में सागर से ख्वाब सजाकर बैठे हैं, झील सी आंखों में सागर से ख्वाब सजाकर बैठे हैं, हम नागफनी के बीच गुलाबों को महकाकर बैठे हैं, आपके साए में आए तो हमने ये महसूस किया, हम संगम के तट पर कुंभ नहाकर बैठे हैं, हम संगम के